नमस्ते फ्रेंड्स। आजकल मौसम का तो कुछ पता ही नहीं होता। कभी एकदम से वेदर चेंज हो जाता है, कभी तो बहुत ही गर्मी हो जाती है, कभी मौसम बदल के बारिश होने लगती है, कभी थोड़ा ठंडा मौसम हो जाता है और इसी वजह से हम आए दिन कफ एंड कोल्ड के शिकार हो जाते हैं। और हमको या बच्चों को, जनरली बच्चों को जल्दी कफ कोल्ड पकड़ जाता है या वायरल हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही मैजिकल नंबर लेके आई हूँ जो आपके कफ एंड कोल्ड को रिलीव करेगा, या आपको अगर कफ एंड कोल्ड हो गया है तो आपको उसको ठीक करने में हेल्प करेगा और आपको थोड़ा सा आराम दिलाएगा। ठीक है, आपको क्या करना है, एक ब्लू पेन लीजिए। ब्लू पेन से लेफ्ट बॉडी पार्ट पे आपको ये नंबर लिखना है। नंबर इज 611। नंबर है 611। यू हैव टू राइट दिस with a blue pen on your left body part and chant as much as possible। आप इसको कंटिन्यूसली करते रहिए जब तक आपका कफ कोल्ड ठीक नहीं हो जाता है। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। ओके, तो ट्राई करिए एंड शेयर मी द रिजल्ट्स। थैंक यू, लव एंड लाइट टू ऑल।